रहे हैं उसका नाम है कफ किड्स। और इसके कंटेंट की बात करें तो इसके अंदर आपको क्लोरफेनामाइन मैलिएट मिल जाता है, फिनाइलफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड दिया गया है और पैरासीटामॉल इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। आइए बात करते हैं इसके यूजेस की। तो इसको आप कब कब यूज़ कर सकते हैं। बच्चों को अगर सर्दी खांसी है तब आप दे सकते हैं। पेन वगैरह हो रहा है बॉडी में, कहीं पर भी अगर पेन हो रहा है तो आप उसको दे सकते हैं। और अगर बच्चों को मसल एक यानी अगर उनके मसल्स पेन कर रहे हैं तब दे सकते हैं, या बच्चों को अगर तेज़ बुखार है तब भी आप उन्हें इसको दे सकते हैं।